अरविंद केजरीवाल ने आज एक नया बयान दे दिया है कि 500 रुपये में टिकट लेकर 5 लाख का इलाज कराने सब चले आते हैं, बाहर से लोग आते हैं और उसकी वजह से यहाँ की जो व्यवस्था वो चरमरा रही है। मुझे लगता है अगर उन्होंने इस प्रकार की बात कहा है तो उन्हें समझ लेना चाहिए ये बिहार किसी से कम नहीं। बिहार के बारे में जो बिहार आर्यभट्ट का बिहार, पातंजलि का बिहार, चाणक्य और चंद्रगुप्त का बिहार, जो बिहार गांधी और बुद्ध का बिहार, महावीर का बिहार, जो बिहार लगातार बढ़ता हुआ बिहार, विकसित बिहार, आज इस बिहार के बारे में इस प्रकार की गलत टिप्पणी करना, बद्दी टिप्पणी करना अत्यंत ही ओछ और दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस बिहार को जो गांधी का कर्मभूमि बिहार रहा है, लोकनायक जयप्रकाश नारायण का वो भूमि रहा है जिसने पूरी दुनिया में बिहार को आगे लाने का काम किया। दूसरी आज़ादी हम लोग जेल और सेल से लेके 74 और 77 में कहीं ना कहीं नाकाम हो रहे हैं। मुझे लगता है कि जिस व्यक्ति ने इस प्रकार के बद्दी टिप्पणी की है, बद्दी टिप्पणी, उनको खांसने का वक्त पहले है। वो अपने को देखें, दूसरे की निगाहों को इस प्रकार मत देखें। पहले अपनी खांसी ठीक कर लें, फिर दूसरों पर इस प्रकार की टिप्पणी करें।